स्वागतम स्वागतम। ये क्रेजी, यहाँ ये भी रास्ता है ना रे, ये भी रास्ता है। कुछ आवाज आ रहा है, कुछ आवाज आ रहा है यहाँ से। क्या बोलता है? मैं भी लिख दूँ अपना नाम। चलना तो चार दिलाओ। गाइस, मेरे ब्लॉग में ऐसे शब्द का उपयोग ना किया जाए। देखो गाइस, जब पता होगा तभी तो जाना हमको। चले चल रहे दाऊ, जिंदगी एक। चल रही, चल कच्चू नहीं चल रही। रिस्क लेना सीख रहे, रिस्क रहे दाऊ। थोड़ा रिस्की तो है गाइस, ये वाला रास्ता भटक जाएंगे तो मार पड़ जाएगा अंदर। हम 4-5-7 लोग रहते हैं ना हमारे घर के गाँव में। गाइस देखो, ये डरा रहा है। मन कर रहा है गाइस ये जाएगा। ये देखो, ये हवा अच्छा आता लेकिन ठंडी लगता है ना यहाँ। जा रहे हैं तो पूरे चले जाओ भाई। इधर मामा निकल देख लिखा जी ले भाई। ये मान तू जाएगा रास्ता अच्छा से भटक जाएंगे। एक ही रास्ता है, लेकिन एक ही रास्ता सीधा। चलते हैं तो उस तरफ से आएंगे। आधा चल, आधा ये तरफ देख ले। वीडियो बन रहे हैं भाई, थोड़ी दम से बात कर। चल चल यार, तू देख, तू रास्ता देखा है ना मामा? रास्ता देखा है, रास्ता देखा है ना? रिस्क नहीं लेने का वो देख सोच रहे हैं साला। जी रास्ता उस तरफ से आएंगे फिर, ठीक है? देख ले जाएगा, बैक आ जाएंगे ना पीछे। अरे तो हमें मालूम होगा वही रास्ता ही कौन सा रास्ता। देख तू देख ना, वहां तक चलते हैं फिर। चला गाइस, गुफा में घूमते रह जाए रात में। देख चल रहे दाऊ, चल हम जो अंदर था गूगल मैप पे नहीं दिखता है। अब चल आगे हिम्मत होगा तो जाएंगे, कितनी जाएंगे जाएंगे नहीं हो गया। अंदर ऐसा लगता है ना अब जान उस तरफ से आएंगे, ठीक है? आज तो आएंगे भाई। तेरा वीडियो ये ऐसे कैसे चल जाएगा मेरे वीडियो? ऐसे ऐसा नहीं बोलते ना, हम मेरी हिम्मत बात तक जाने गाली
गाली नहीं देना मेरे वीडियो में। फट रहा है बट ऊपर से भी वो है कभी ये देख वो देख गुफा है कितना गाइस मैं आपको दिखा तो सकता हूँ लेकिन काफी रिस्की है। मेरे दोस्त साथ नहीं दे रहे हैं गाइस मेरे दोस्त तो सॉरी बट मैं कभी आऊंगा अकेला हिम्मत करके तब दिखाऊंगा जरूर। ये वाला रास्ता दिखा दो रे भैया। ये कहाँ जाते हैं? ऊपर चलते हैं। यार इसकी वाली कोई बात नहीं है कर अगली बार ट्रिप रहेगा मेरी तरफ से गाइस। बाकी टाइम में लगी ना रे ऊपर निकालेगा बे भाई ये गाइस ऐसे खबे पर तुम्हारी बिल्कुल है पहाड़ ही पहाड़ यहाँ पहाड़ बना हुआ गाइस
ट्रिप कैसा था आपको मजा नहीं आया हैं? घूमने फिरने ज्ञान मिलता है। और बाबा जी ने बहुत बताया घूमने फिरने से ज्ञान आता है तो आप भी घूमिए और घर में कहीं रहिए लेकिन जाइए हमारे जैसे Thanks for watching this video.